अंधेरी रात में एक अकेला आदमी सड़क किनारे बैठा था। तभी एक आवारा कुत्ता धीरे धीरे उसके पास आया। आदमी ने चुपचाप अपनी रोटी का टुकड़ा उसे दे दिया। उस दिन से दोनों रोज मिलने लगे। आदमी उससे बातें करता और कुत्ता उसकी हर बात ध्यान से सुनता। दोनों की दोस्ती बिना शब्दों की गहरी हो गई। एक दिन आदमी अचानक बीमार पड़ गया और फिर कभी उस जगह नहीं आया। कुत्ता रोज उसी सड़क पर बैठकर उसका इंतजार करता रहा। लोग बदले, मौसम बदला, लेकिन कुत्ता नहीं बदला। उसकी दोस्ती आज भी वहीं रुकी हुई है।